तो गाइस जिसका भी वीप्ले में स्पेस वर्वुल्फ में दिक्कत हो रही है तो वो जैसे स्पेस वर्वुल्फ में साउंड का दिक्कत आ रहा है ना, तो उसके लिए आपको एक वीपीएन डाउनलोड करना पड़ेगा। कोई भी रैंडम वीपीएन डाउनलोड कर लो, मुझे कोई स्पेसिफिक नहीं पता, कोई भी रैंडम वीपीएन। और उसमें यूएसए या फिर कोई भी कंट्री का सिलेक्ट करके देखो, ठीक है। यूएसए में ठीक हो जा रहा है, यूएसए कनेक्ट करके स्पेस वर्ल्ड में जाके उसका मैच मेकिंग स्टार्ट कर दो। और गेम जैसे स्टार्ट हो जाए तो वॉइस लोड हो जाएगी, क्योंकि अभी क्या दिक्कत हो रही है ना, आप जियो में खेल रहे हो या फिर कोई भी सिम में खेल रहे हो ना, तो वो जो नेट है, उसका इंटरनेट है, वो स्पेस वर्ल्ड की वॉइस साउंड को लोड नहीं कर पा रहा है। तो अगर उस वॉइस को लोड करना है, साउंड को लोड करना है, तो आपको किसी थर्ड पार्टी इंटरनेट कनेक्शन की ज़रूरत पड़ेगी। अगर जिनका वाईफाई शायद उनका चल रहा है ठीक, जिनके पास वाईफाई नहीं है तो वो वीपीएन का यूज़ कर सकते हैं। वीपीएन कनेक्ट किया और मैच मेकिंग स्टार्ट कर दी, लॉबी के अंदर घुस गए, फिर डिस्कनेक्ट कर दो, ठीक है। और फिर डिस्कनेक्ट करने के बाद जैसे गेम खत्म होगा आप दूसरी लॉबी में जाते हो तो फिर सेम प्रॉब्लम आएगी। इसीलिए फिर आपको वही स्टेप रिपीट करना है, ठीक है। और ये टेम्परेरी ठीक है। अगर आपको परमानेंट करना है तो आपको वीपीएन लगा के खेलना पड़ेगा पूरा टाइम, और उससे ये दिक्कत रहेगी, पिंग हाई रहेगा तो नेटवर्क इशू रहेगा, तो ढंग से गेम चल नहीं पाएगा, ठीक है। तो कनेक्ट करो, डिस्कनेक्ट करो, स्टार्ट करो, रीस्टार्ट करो, ऐसे ही बाबा करना पड़ेगा आपको, ठीक है। बस।